Assalamu alaikum viewers, I am Dr. Waris Iqbal, chiropractic, therapy treatment method expert and you are watching my channel. Viewers, आज हमारे पास हाजिक दूसरे सेशन के लिए तशरीफ़ लाए हैं और रिसेंटली ये लाहौर चले गए थे। इनका जो है ना यूनिवर्सिटी के अंदर दाखिला हो गया था, तो स्टडी के सिलसिले में ये लाहौर चले गए थे और ये अभी दूसरा दिन हुआ है, लाहौर से आए हैं और हमारे पास तशरीफ़ लाए हैं। इनकी सर्वाइकल के अंदर भी कोई प्रॉब्लम था, थोरासिक के अंदर भी और लोअर बैक के अंदर भी। तो आज हमने इनको दोबारा यानी री एडजस्ट किया है, इनकी सर्वाइकल को, थोरासिक को, लोअर बैक को। और हम अब आपको हाजिक से उनकी फीलिंग सेंसेशन यानी कि वो यहाँ आने से पहले कैसे फ़ील कर रहे थे और आप कैसे फ़ील कर रहे हैं और कायरोप्रैक्टिस थेरेपी ट्रीटमेंट मेथड के मुतालिक उनकी क्या सेंसेशन है कि ये किस हद तक मौसर है, बेहतर है। तो हम हाजिक से उनकी ज़बानी पूछते हैं। जी हाजिक, बताएं आप। सबसे पहले बात मुझे काफ़ी पहले ये था कि सांस लेने में दिक्कत होती थी और सोने में काफ़ी हद तक यानी कि नींद नहीं आ रही थी आसानी। तो ये ट्रीटमेंट लेने के बाद सांस लेने में तो काफ़ी फर्क हुआ और इस साथ दिमाग में मेरा बहुत रिलैक्स हो गया कि ऑक्सीजन की सप्लाई पूरी जाती है ब्रेन। जी जी। तो इस ओवरऑल ये कहते हैं मेरा बॉडी पोस्चर था वो भी काफ़ी ख़राब हो गया था, लेकिन ये आपके वजह से कहते हैं फिर दोबारा काफ़ी हेल्प हुई है मेरी और काफ़ी हद तक मेरा पोस्चर वापस दोबारा ठीक हो गया। ठीक है, तो आप बेहतर फील कर रहे हैं? बेहतर से बेहतर। ठीक है, ज़बरदस्त, इंशाल्लाह। सांस बहाल होने का मौका है। वो आपको जो ब्रेन के अंदर जो है ना डिस्टर्बेंस पैदा होती थी, तो वो C7 से एक वर्टिब्रा है जो स्केलेटन के साथ जो है ना जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो उसमें एक नर्व कंप्रेस हो जाती है जिसकी वजह से ब्रेन को ब्लड सप्लाई डिस्टर्ब होती है। जब ब्रेन को ब्लड सप्लाई डिस्टर्ब होती है तो वो काफ़ी जो है ना नर्वस फील करता है। वो बाकी जितने अब सारे सिस्टम हमारे ब्रेन के साथ कनेक्ट हैं, वो फिर तमाम सिस्टम को जो है ना वो, क्योंकि वो खुद जो है ना नर्वस होता है, तो तमाम सिस्टम को भी जो है ना उसकी जो है हैंडल करने की पोजीशन कमज़ोर हो जाती है। तो वो बात फिर आपको जो है ना पढ़ाई के अंदर दिलचस्पी नहीं होगी, आइज आपकी जो है ना कमज़ोर होने लग जाएंगी, आपके खाने पीने के ऊपर दिल, जब आपकी ब्लड सर्कुलेशन ही डिस्टर्ब हो जाएगी तो आपका जो है ना सारा जो है ना निज़ाम धर्म भरम हो जाएगा। तो कायरोप्रैक्टिस के अंदर हम री एडजस्ट करते हैं ह्यूमन स्ट्रक्चर को। जब वो री एडजस्ट हो जाता है तो उसका सारा जो है ना जो अंदर सेंट्रल कम्युनिकेशन सिस्टम है वो दोबारा रीसेट हो जाता है। हर चीज़ अपनी वर्किंग के ऊपर जो है ना दोबारा फुल फ्लैज हो जाती है और जो है ना इंसान ठीक हो जाता है। आप खुश हैं इस ट्रीटमेंट से? ठीक है, थैंक यू फॉर कमिंग हियर। ओके, अस्सलाम वालेकुम।